और चाय ले लो। नहीं, मैं चाय इतनी पीता नहीं हूँ, मुझे शुगर है। ओहो, शुगर है तो 3 कप चाय पी चुका। अगर शुगर ना होती तो चाय के पतीले लौट देता। ससुर है तेरा। मजाक किया। नहीं, आपका लड़का तो हमें पसंद आ गया। करता क्या है ये? जॉब करता है, 3 लाख रुपए सैलरी है। अरे ये लड़का समझ में नहीं आया भाई मुझे। 4 लोग मुझसे पूछेंगे तुम्हारा दामाद क्या करता है, मैं कहूँगा नौकर है। तो मेरे बड़े वाले लौंडे से कर दो, खुद का शोरूम है, 5 लाख रुपए महीना कमाता है। देखो समझी जी, पैसे की कोई दिक्कत नहीं है, कोई बढ़िया काम करने वाला हो तो बताओ। अरे इसका बताओ ना, ये क्या करता है? अरे छोड़ो यार, जब तुम्हें इन दोनों का काम पसंद नहीं आया तो उसका क्या ही आएगा बेचारे का। लड़का तो दिखने में ठीक ही है, एक बार बता दो ना काम क्या करता है। ये जी एसी रिपेयर करता है। अरे मुंह मीठा करो समझी जी, शादी पक्की। अरे हद कर दी यार, एसी वाला लौंडा जो है बैठो, दहेज सुन लो तुम। एक फॉर्च्यूनर, 30 लाख रुपए कैश और हाईवे पे जमीन दूंगा, बताओ फिर रिश्ता पक्का समझू। चलो कल को शादी लेके आ जाइए, मिठाई का डिब्बा तुम रखो, पूरे मोहल्ले में बांटी। मेरा एसी मास्टर कर मिलते हैं। अब तू कहाँ चल दिया? एसी का काम सीख लो।